हम जंगल में दवाइयों की खोज में आया था। अब ये नीम का पेड़ है। ये जो निमोली है नीम की, ये भी खांसी की दवाई है। आप इसको पीस के और शहद में मिला के ले सकते हैं, आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। ये फ्री की दवाई है। थैंक यू।